हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो रितु लाइफ स्टाइल चैनल में आप सभी का स्वागत है। वीडियो में आगे चलने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज बनाएंगे बहुत अच्छी और टेस्टी चटपटी सी बनाएंगे आलू का भरता बनाएंगे, जिसे हम बिहार। तो चलिए हम चलाए हैं किचन में। तो ये आलू हम लिए हैं, आलू को हम चढ़ा देते हैं बॉयल होने को। तो यहाँ पे 1 कुकर आलू लिए हैं और इसमें थोड़ी सी पानी डाल के इसे हम चढ़ा देंगे। 2-3 सीटी विसिल आएगी तो इसमें हमारे आलू तैयार हो जाएंगे। तो जल्दी चढ़ा देते हैं इसे। ये जब तक चढ़ रही है, जब तक इधर तैयारी हम कर लेते हैं। आज बनाएंगे डिनर में, आज बनाएंगे सत्तू का पराठा बनाएंगे। तो उसकी भी तैयारी हम कर रहे थे। तो यहाँ पे लहसुन को थोड़ा सा खलबट्टे में कूट लेते हैं, कूट के डालो तो अच्छा लगता है। तो यहाँ पे कूट लिए हैं, साथ ही लहसुन के पत्ते, थोड़े से पत्ते थे तो पत्ते को भी हम यहाँ पे काट लेते हैं, बारीक काट लेंगे। और उसके बाद यहाँ पे कूट के लहसुन निकाल लिए थे। उसके बाद तो ये सत्तू हमारा मार्केट वाला है, घर का नहीं है। तो इसमें साथ ही डाल देते हैं थोड़े से लहसुन के पत्ते, मिर्च और यहाँ पे प्याज भी डाल देते हैं। और डालकर यहाँ पे थोड़ा सा मंगरेला, जमाइन यानी कलौंजी और अजवाइन भी डाल देंगे, इससे बहुत अच्छा रहता है। साथ ही काली मिर्च, जीरे का पाउडर डाल देंगे। साथ ही इसमें सरसों का तेल डाल देंगे, कच्चे सरसों का तेल है। उसके बाद नमक हमारा खत्म हो गया था डिब्बे में, तो उसे भी पलट लेते हैं। साथ ही यहाँ टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। यहाँ पे देखिए आलू हमारे हो चुके हैं, सीटी मार दी है आलू में हमारे, यानी कुकर में हमारे। उसके बाद यहाँ पे आम का खटाई डालने के बाद अच्छी तरह से मिला के यहाँ पे सत्तू का फिलिंग हमारा तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे हम नमक चेक कर रहे थे तो नमक ठीक था। तो अब यहाँ पे यानी आलू भी हमारा तैयार हो चुका था। तो आलू के यहाँ पे हम छील लेते हैं, छील के इसको सारे को आलू को छील के यहाँ पे आलू को मैसर से मैश कर लेंगे। इसका हमको भरता बनाना है और ये चटपटी सी बनाएंगे, जो कि बहुत अच्छी और टेस्टी लगती है। और ये सत्तू के पराठे में, लिट्टी में बहुत अच्छी लगती है खाने में। तो यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा दी है, साथ ही इसमें डाल देते हैं लाल मिर्च, सूखी लाल मिर्च डाल देंगे, तेल डाल देंगे और इसको हमको थोड़ा सा पकाना है, यानी कलर आना चाहिए। देखिए यहाँ पे कलर आ चुका है, तो इसे हम निकाल लेते हैं। मिर्च को पका के निकाल लेंगे और उसी तेल में हम डाल देंगे हरी मिर्च डाल देंगे, यानी जितना तीखा आपको चाहिए उतना हिसाब से हरी मिर्च इसमें डाल दीजिए, क्योंकि इसमें लाल मिर्च भी हम डाले हैं, यानी निकाल चुके हैं, उसको भी इसी में डालेंगे। साथ ही थोड़ा सा प्याज डालेंगे। उसके बाद इसको अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हमको पकाना है। अच्छी तरह से इसको हम पकाएंगे। और यहाँ पर इनकी हो रही है बदमाशी, चिल्ला रहे थे। तो चलिए यहाँ पे प्याज भी हमारे हल्के ब्राउन हो चुके हैं। तो इसमें साथ ही हम डाल देते हैं टमाटर। ये 2 टमाटर है, इसे काट कर हम डालें यहाँ पे इसमें। इसको हमको पकाना है। इस पकाने के लिए इसमें थोड़ा सा हम नमक डाल दिए थे, जिस नमक डालने से जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। और उसके बाद देखिए इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। उसके बाद भी नहीं पका था तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालकर इसको अच्छी तरह से पकाए हैं। देखिए इस तरह पानी डाल के इसको अच्छी तरह से पका लेंगे। यहाँ पे मिर्च जो हम निकाले थे ना, पका के उसको हाथ से मैश कर लेंगे, इस तरह से मैश कर लेंगे अच्छे से। और यहाँ पे टमाटर हमारे गल चुके थे, तो इसमें हम साथ ही डाल दे रहे हैं नमक, डाल दे रहे हैं टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे आलू जो हम मैश करके रखे थे, सारे आलू इसमें हम डाल देंगे और डालकर इसको अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। तो यहाँ पे आलू अच्छे से मिला लेते हैं और साथ ही इसमें धनिया के पत्ते डाल देंगे ऊपर से। और थोड़े से लहसुन के पत्ते रखे थे वो भी हम डाले थे। यहाँ पे थोड़े से धनिया के पत्ते ऊपर से डाल दी, इससे अच्छा सा फ्लेवर आता है, अच्छा लगता है। साथ ही इसमें काली मिर्च, जीरे का पाउडर डालें, भुनी हुई काली मिर्च, जीरे का पाउडर है। लिट्टी में खाने के लिए जो भरता बनाया जाता है उसमें आम का आमचूर डाला जाता है, तो उसकी जगह पे हमने यहाँ पे चाट मसाला डाले, इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। जब आमचूर पाउडर ना हो तो चाट मसाला यहाँ पे डाल सकते हैं, ना हो तो उसके बाद आमचूर पाउडर यहाँ पे डाल दें। तो हम यहाँ पे डाल दिए हैं, चाट मसाला डाल दिए हैं और डालकर इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे। अगर आपको भरता इसी तरह आपको पसंद है, यानी थोड़ा टाइट रहता है तो अच्छा लगता है तो ठीक है, नहीं तो फिर आप यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल के इसको ढीला कर सकते हैं। और साथ ही सूखी मिर्च है जो लाल वाली हम पकाए थे उसे भी डाल देते हैं। और उसके बाद इसको उतार लिए हैं, तैयार हो चुकी थी, उतार लिए, उतार के इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। और उसके बाद इसमें हमको डालना है ऊपर से कटे हुए प्याज डालना है। कच्चे प्याज को काट के इस तरह से डाल देंगे ना, तो बहुत अच्छा क्रंची टाइप का अच्छा लगता है खाने में। तो इसको डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो यहाँ इसको हाथ से चाहे कलछुल से मिला सकते हैं, तो हम फिर हाथ से मिला रहे थे क्योंकि ठंडा हो चुका था, तो हाथ से अच्छी तरह से मिला लेते हैं। और यहाँ पे बन के तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए बाबू हमारा मांग रहा है खाने को, यानी इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही थी, बनाए थे ना, इससे खुशबू बहुत अच्छी आ रही थी, तो खाने में बहुत अच्छी लगती है, टेस्टी लगती है। इसको आप ऐसे भी रोटी के साथ खा सकते हैं, चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो ये बन चुका।
तो यहाँ पे बन रहा है सत्तू का पराठा हमारा बन रहा है। तो देखिए इस तरह से हम बना रहे हैं, या सत्तू का पराठा बनाते हैं तो इसी तरह से बनाते हैं, सब जल्दी हो जाता है। तो ये बन चुका हमारा रात का डिनर है। तो साथ ही धनिया टमाटर की चटनी बनाए थे, आलू का भरता और सत्तू का पराठा। तो कैसी लगी रात के डिनर की रेसिपी? अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हमें फॉलो कीजिएगा ताकि हम भी आगे बढ़ सके, कुछ कर सके।